गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं हूं आपका दोस्त संदीप सैनी और आप देख रहे हो इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है ट्रांसफार्मर से हमें हमिंग साउंड क्यों सुनाई देती है, जिसे हम ट्रांसफार्मर नॉइस भी कहते हैं, और इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर से निकलने वाली आवाज किसी को भी पसंद नहीं होती, और अगर आपका ऑफिस या फिर घर ट्रांसफार्मर के पास है तो ये एनोइंग साउंड आपको बहुत इरिटेट करती है। हालांकि हमें पता है ट्रांसफार्मर में कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता, लेकिन ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड और बजिंग साउंड जिस रीजन से होता है उसे हम मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहते हैं। अब बात करते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन का मतलब क्या है। जब भी हम किसी मैग्नेटिक मटेरियल के अगेंस्ट मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो मैग्नेटिक मटेरियल अपनी शेप या फिर डायमेंशन चेंज करता है। इसी प्रोसेस को हम मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहते हैं। दोस्तों, जैसे कि हमने अपनी पुरानी वीडियो हिस्टैरिसीस लॉसेस में बताया था कि ट्रांसफार्मर की कोर को अगर एटॉमिक लेवल पे देखें तो उसमें बहुत सारे डाइपोल्स होते हैं जो रैंडमली डायरेक्शन में होते हैं, और जैसे ही इनको मैग्नेटिक फील्ड मिलती है ये सारे एक ही डायरेक्शन में अलाइन होना शुरू हो जाते हैं, और जैसे ही मैग्नेटिक फ्लक्स कम होना शुरू होती है ये दोबारा अपनी पहले वाली पोजीशन में आना शुरू हो जाते हैं। ये जो मूवमेंट होती है इनकी डायरेक्शन में या फिर इनकी शेप में, इसी रीजन से मटेरियल की डायमेंशंस चेंज होनी शुरू हो जाती है। जब हम बहुत सारी लैमिनेटेड सिलिकॉन स्टील की शीट को मिलाकर ट्रांसफार्मर की कोर को रेडी करते हैं और जैसे ही हम इस कोर के अगेंस्ट एसी वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। तो एसी वोल्टेज के एक फुल साइकिल के टाइम पे हमारी कोर पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए एक्सपेंड होती है और नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए कॉन्ट्रैक्ट होती है। मतलब अगर हम 50 हर्ट्ज के अकॉर्डिंग बात करें तो कोर अपनी शेप को 200 टाइम्स चेंज करती है, जिसमें वो 100 टाइम्स एक्सपेंशन करेगी और 100 टाइम्स कॉन्ट्रैक्शन करेगी। क्योंकि कोर सेपरेट लैमिनेटेड स्टील शीट से बनी होती है तो सभी में स्ट्रक्चरल चेंजेस भी बहुत अलग होंगे, और इसी रीजन से सभी में वाइब्रेशन और नॉइज भी डिफरेंट होगी। कोर की डायमेंशन में जो भी चेंजेस होंगे वो बहुत स्मॉल स्केल पे होंगे, इसीलिए आप इनको अपनी नॉर्मल आई से नहीं देख सकते। तो यहां तक तो हमें पता चल गया है कि ट्रांसफार्मर में जो हमिंग नॉइस हमें सुनाई देती है वो किस रीजन से होती है। तो हमें इस साउंड को कंट्रोल करने के लिए कोशिश तो करनी है, लेकिन उससे पहले ट्रांसफार्मर की मैकेनिकल वाइब्रेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा। मैग्नेटोस्ट्रिक्शन का डायरेक्ट रिलेशन है फ्लक्स की अमाउंट से। तो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन को कंट्रोल करने के लिए हमें फ्लक्स की अमाउंट को कम करना चाहिए, मगर फ्लक्स की अमाउंट को कम करना कोई इजी पार्ट नहीं है, क्योंकि ट्रांसफार्मर को डिजाइन ही सिस्टम की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग किया जाता है, जिसमें ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग की नंबर ऑफ टर्न को सिस्टम वोल्टेज और बहुत सारी प्रैक्टिकल बातों को ध्यान में रखकर किया जाता है। इसीलिए फ्लक्स को कम करने के लिए हम ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग की नंबर ऑफ टर्न को कम नहीं कर सकते। जिसके बाद जो हमारे पास ऑप्शन बचता है वो है ट्रांसफार्मर की कोर को प्रॉपरली बिल्ड करना है, जिसमें आपको कोर में से एयर गैप को एलिमिनेट करने के लिए ऐसी लैमिनेटेड कोर यूज करनी है जिसकी थिकनेस सेम हो। जितना हो सके आपको ट्रांसफार्मर की कोर पे नट बोल्ट कम से कम यूज करने हैं। इसके साथ में प्रॉपर वार्निश और कोर को टाइटली क्लैंपिंग ही आपको अननेसेसरी नॉइस को कम करने में हेल्प कर सकती है। इतना सब कुछ करने के बाद भी आप ट्रांसफार्मर की नॉइस को 100% एलिमिनेट नहीं कर सकते। तो बाकी की नॉइस को कम करने के लिए आप इसको एक अच्छे एनक्लोजर से कवर करोगे जो कि एक्यूस्टिक डैम्पिंग मटेरियल से बना हो। इससे आपको ट्रांसफार्मर की नॉइस को कम करने में काफी हेल्प मिलेगी। ट्रांसफार्मर की हमिंग नॉइस नो लोड पे ज्यादा होती है, और जैसे ही इसके अक्रॉस हम लोड कनेक्ट करते हैं तो ये नॉइस बहुत कम हो जाती है। जैसे जैसे ट्रांसफार्मर पुराना होता है ट्रांसफार्मर की कोर की लैमिनेशन टाइम के अकॉर्डिंग ब्रेक होनी शुरू हो जाती है, जिसके कारण टाइम के अकॉर्डिंग ट्रांसफार्मर में नॉइस इंक्रीज होनी शुरू हो जाती है। मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के सिवा ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग में इलेक्ट्रोमैकेनिकल फोर्सेस और कूलिंग सिस्टम भी इसकी नॉइस को इफेक्ट करती हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से ट्रांसफार्मर में हमिंग नॉइस कैसे जनरेट होती है और इसको हम कैसे कम कर सकते हैं के बारे में कंप्लीट नॉलेज मिल गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिए, और मेरी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।